नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों की डिमांड थी कि हमारे जो होम थिएटर हैं उनको बहुत अच्छे लग रहे हैं बट उनकी साउंड चेक करनी है। तो आज हम टेस्टिंग कर रहे हैं साउंड चेक की। हमारा मॉडल थार मॉडल, थार जो हमारा सबसे सुपर हिट मॉडल है होम थिएटर में, जो विद कोर्डलेस माइक आता है, इस मॉडल का आज हम आपको साउंड चेक करा रहे हैं। तो ये वीडियो ध्यान से देखते रहें कि हमारे थार मॉडल की वीडियो के अंदर आपको टोटल आवाज़ के हर एक सेगमेंट को हम चेक कराएंगे और आप ध्यान से इस सेगमेंट को देखते रहें और हम देखते हैं कि आज क्या हम आपको सेटिस्फाइड कर पाएंगे। क्या ये होम थिएटर आपको आवाज़ से रिलेटेड आनंद दे पाएगा। तो चेक करते हैं हमारे मॉडल थार की साउंड चेक activated. DJ Christian Naivan. आज आपने देखा हमारे होम थिएटर थार मॉडल का साउंड चेक। ये साउंड चेक की रिक्वेस्ट हमारे बहुत सारे डीलरों ने हमारे से की थी कि आप एक इसका साउंड चेक भी करा के दिखाएं ताकि हम ग्राहक को दिखा के इसको बेच सके। आज हमने आपको साउंड चेक दिखा दिया और कितना शानदार है, आपको सब कुछ देख लिया है, समझ में भी आ गया होगा। अगर आप इसी तरीके की वीडियो हमारे से और देखना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना तो कभी भी ना भूलें। ज्यादा से ज्यादा लोग इस चीज को लाइक करेंगे तो हम नेक्स्ट वीडियो इससे और बढ़िया बनाने की कोशिश करेंगे और आप लोगों की सेल, खासकर डीलर भाइयों, आप लोगों की सेल को इंप्रूवमेंट कराने के लिए हम ये सारी चीजें कर रहे हैं। ये हमारे ब्रांड का थार मॉडल है जो कि होम थिएटर में सबसे टॉप सेलिंग मॉडल है हमारा। हमने उसी का आपको डेमो दिया है। तो आज ही आप हमें ऑर्डर करिए और अगर आप हमारे कस्टमर हैं या व्यूवर्स हैं तो आज ही हमारे डीलर पे जाके इसको खरीद लीजिए। बहुत रिजनेबल प्राइस में हम आपको ये दे रहे हैं। इसके साथ माइक भी आने वाला है, रिमोट भी मिलने वाला है और इतनी शानदार साउंड भी मिलने वाली है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप इसकी सेल ज्यादा बढ़ाने में आप हमारा सहयोग देंगे। नमस्कार दोस्तों।